Hi guys, welcome back to a new short. So come let's make taco with me. I love tacos, so मैं बनाती रहती हूँ घर पर. The ingredients we need is tortilla, chicken for stuffing, cheese, salad, mayonnaise and taco shells. So first of all, we heat up the tortilla from both sides and put cheese and taco shells on it. Press them lightly. देन पुट सम चिकन ऑन इट. मेरे को चिकन का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है, सो मैंने तो भर भर के चिकन डाला है. आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, जैसे भी आपको पसंद हो. देन अ लॉट ऑफ मेयोनीज़. मेयोनीज़ के बिना फ्लेवर नहीं आएगा, सो आई पुट अ लॉट. उसके बाद ऊपर से डालेंगे सैलड फॉर सम फ्रेशनेस, और दिखने में भी अच्छा लगता है. सो आई पुट अ लॉट ऑफ सैलड. ये स्पिनच और चेरी टमेटोज़ की सैलड है, बाय द वे. And yeah, yummy tacos are ready. Subscribe for more.